পাথর গলিটা দরকার নেই। सुरक्षा नहीं पड़ेगी। अरे गोटे हत्याकारी हाथरे हाथ करी पकई पारे अरे तू सही आईन कथा कहूछ अरे मो पई मो होची आई मो होची अदालत मो होची वकील मो विचारपति भैया अबे हे तुझे सहरा जब आतंक सृष्टि करिसो अबे जानिसो तार शेष परिणामटा कोन हेबो जानिछि पुलिस गोलीरे मते एनकाउंटर हबो मते मते फांसी हेइ जिवो तथापि मुनाकुंड पछुकु केबे वो परिवार को छाड़छाड़ करिथिबो সেই পাঁচটা রক্তরে যেতে দিন যায় মো উনি না খাইছে যেতে দিন যায় এ বন্ধু ভাইয়া আমি বলবো বড়ি সেই সফল করেছে তোর সুন্দর সংসার বুঝিয়ে ছাড়ছাড় করে দিয়েছে ও তাকে খুঁজে পর্যন্ত পুলিশ এ নাই নাই ইন্সপেক্টর নাই ও বাপর হত্যাকারী তো ও নিজে খুঁজে বার করবি तो मुझे नहीं पाएंगे ना ए बन्ना अरे जो मुझे रुकाएंगे अरे ऊपर प्रेशर अच्छी तो कहते हैं कि हमारे एनकाउंटर कर दिया अब कोई पालनी है कि पाई कि पीला बेलो मोर और जीवन भी तो साथी रहते खुद पास में पड़ी थी ए बन्ना अरे तो नीचे लोग का ही मो पेट को दाना देखो শীত দিনে রাস্তা করে নিজে ছড়ি ছড়ি হই শুনছো আউ তো ঘুরিছিলা বস্ত্রকু তো মতে ঘুরে গেছো আরে মুন্না আরে শহীদ ভাই মো হাত দিটা অটকি যাচ্ছে তোতে সংকট করবা এই বেগে এ কানোর প্রতিদান মতে গে আমি তো বন্ধ করব সবটা কবুলি কেমন ছাত্রী রে ছাত্রী দেবে নাই মুঝে নাই ও ভাই মেরি মুন্না ये पूरा पुलिस का भी जो है वो हाजिर है तो क्या भी वो तो क्या काउंटर पाई पाई है अभी तो डिपार्टमेंट को देखोगे सस्पेंड करे ये भाई वो नीचे बोले हेलो अरे आपको कौन करो अरे किंतु इतिहास अरे मुन्ना अरे तुम वहां बताओ अरे तोते से वाले खुदी बोल चलती देखते हो मैंने कुत्ता माची बड़ी बड़ी बजे ए मुन्ना ए सारी जाइए अरे तो